एक बार की बात है, राजा वीरपुर के जंगल में एक बोलने वाला तोता रहता था। उसका नाम मिट्ठू था। मिट्ठू हर दिन बच्चों को मजेदार कहानियाँ सुनाता और हंसाता। एक दिन जंगल में एक जादुई अमरूद का पेड़ उगाया। जिसने भी वो अमरूद खाया वो गाना गाने लगता। मिट्ठू ने सबको अमरूद खिलाया और पूरा जंगल गानों से गूंज उठा। शेर, हाथी, खरगोश सब नाचने लगे। बच्चों ने भी खूब मजे किए। राजा ने मिट्ठू को जंगल का सबसे समझदार पक्षी घोषित कर दिया। तभी से सब बच्चे मिट्ठू की कहानियां सुनने आते हैं।